everyone, Assalamualikum and very good afternoon. Hope everybody doing great. Well, my name is Sana and my channel name is Anush with Mama. Well, in my today's vlog, I am going to discuss Samsung Galaxy A53 5G design and key features, right? Well, we have bought Galaxy A53 5G phone and we have ordered it from Amazon और फर्स्ट हैंड फ़ोन है, बॉक्स पैकिंग में है, सील्ड है और अमेज़ॉन से हमने इसको ऑर्डर करके मंगाया था। अमेज़ॉन से प्री बुक करने का हमें थोड़ा सा एडवांटेज ये मिला कि थोड़ा सा इसकी प्राइस में कंसेशन मिल गया था। प्री बुक करते हैं आप तो थोड़ा सा ये प्राइस में जो है वो कमी कर देते हैं, इसी के प्राइस इसकी थोड़ी सी डिक्रीज़ कर देते हैं, राइट। द आउटर लुक इज़ लाइक दिस। आई बॉट द कलर ऑसम ब्लू और इसके फीचर्स इतने कोई खूबसूरत हैं फ़ोन के, इतने एक्साइटिंग और वंडरफुल फीचर्स हैं। लाइक यू कैन गेट ऑल इम्प्रेसिव स्मार्टफोन फीचर्स at relatively lower price and Samsung Galaxy A53 5G phone. Now let's open the box and see what is inside the box. We were very excited to open our new phone and let me cut its sides, its sealed side and see what is inside the box. Well, Samsung Galaxy is well equipped as any modern smartphone with a handful of surprises. 2022 के जो बजट फ़ोन थे, जो बजट फ़ोन की जो लिस्ट है, Samsung Galaxy A53 इज़ ऑल्सो वन ऑफ देम और बेस्ट बजट फ़ोन्स में ये आता है। बहुत ज़्यादा हाई प्राइस नहीं है इसकी, मगर स्पेक्स जो हैं, फीचर्स जो हैं, दे आर वेरी वेरी वंडरफुल, रियली अमेजिंग। We open our box and have a first look to our handset. We were extremely happy because Galaxy A53 5G design is certainly eye-catching. It's a big handset with 6.5-inch display. फ़ोन जो है ये प्लास्टिक कंस्ट्रक्शन में है, फ्रंट एंड बैक इसका प्लास्टिक में है, बट इट डजंट फील चीपली मेड, बल्कि ये भी सैमसंग ने इसके अंदर प्रोटेक्शन फीचर ऐड किया है कि जो है फ़ोन जो है वो बैक बॉडी और फ्रंट जो है वो ग्लास प्रोटेक्शन में नहीं है। लाइक ग्लास बॉडी होती है, गिर जाए फ़ौरन तो ब्रेकेज का वो रहता है, मगर जो है इसमें ये प्लास्टिक में है, पूरी बॉडी प्लास्टिक कंस्ट्रक्शन के साथ है, एंटी स्पिल एंटी स्क्रैच है। अच्छा जी, आई एम नॉट एन आईफोन लवर, आई लाइक एंड्रॉइड फ्रॉम द डे वन आई स्टार्ट यूजिंग फ़ोन। अच्छा, अभी तक हमने इसके फीचर्स को तो एक्सप्लोर नहीं किया था, मगर लुक वाइज इन हैंड फील को देखते हुए वी वर प्रिटी सेटिस्फाइड दैट we have chose the right option after buying this impressive Galaxy A53 5G फ़ोन। और इसकी ओवरऑल लुक को देखते हुए अभी तक हमने इसको 10/10 मार्क्स दे दिए थे। इसके बॉक्स को जब ओपन करते हैं तो हैंडसेट के अलावा इसमें एक फ़ोन की की आपको मिलती है, ठीक है। सिम स्लॉट ट्रे को ओपन करने के लिए ये वाली की साथ मिलती है और यूएसबी चार्जिंग केबल हमें साथ मिलती है और बस ये चीज़ें इसके साथ हैं। और इसके जो मैनुअल है, हाउ टू ऑपरेट इट, हाउ टू यूज़ दिस फ़ोन, इंग्लिश एंड आई थिंक फ्रेंच लैंग्वेज में ये साथ मिलता है। अच्छा जी, फर्स्ट लुक में कलर इसका बहुत खूबसूरत लगता है, वाइब्रेंट है, इन हैंड फील भी बहुत स्मार्ट लग रही थी। ओपन करते हैं, बूट करते हैं तो इसका डिज़ाइन बहुत प्यारा है, इन हैंड फील काफ़ी रिच है और साइड्स में इसका कलर जो है वो ज़्यादा ब्लू है। लाइक आप जो भी कलर बाय करेंगे इसके अकॉर्डिंगली ही वो इसके साइड कलर्स होंगे। साइड में हमें एक साइड बटन और जो है वॉल्यूम रॉकर्स मिलते हैं। अच्छा जी, ओवरऑल लुक के बाद अब अगर हम इसके कैमरा की बात करें तो कैमरा इसमें क्वाड कोर कैमरा सेटअप है और इसमें सबसे बढ़कर प्राइमरी कैमरा है जो कि 64 मेगापिक्सल के साथ आता है, OIU के साथ है, जो कि इस फ़ोन में बहुत ही अच्छी बात है। लाइक अलग अलग प्लेसेस पे OIU हमें बहुत बेनिफिट देता है। और इसके साथ जो सेकंड कैमरा है वो है अल्ट्रा वाइड 12 मेगापिक्सल का सेकंड कैमरा है और बाकी इसमें 5 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा है
और 5 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा है और साथ में एलईडी फ्लैश लाइट है। और मज़े की बात ये है कि एकदम बम जेट कैमरा में ये फ़ोन नहीं मिलता। लाइक आईलिड जो है वो स्लाइटली रेज्ड है, मगर फिर भी जो कैमरास लेंस हैं वो एकदम फ्लैश मिलते हैं डिज़ाइन में, और देखने में बहुत ही रिच लुक नज़र आती है इसकी। अच्छा जी, कैमरा को हमने डिस्कस कर लिया। अब अगर हम फ़ोन की स्क्रीन को डिस्कस करें तो फ़ोन की गैलेक्सी A53 की जो स्क्रीन है दैट इज़ 6.5 इंचेस। और अगर हम डिस्प्ले को डिस्कस करें तो डिस्प्ले इसका 6.5 इंचेस फुल HD डिस्प्ले है। एमोलेड स्क्रीन है, और जो एमोलेड स्क्रीन है ये 128 हर्ट्ज़ है रिफ्रेशिंग रेट के साथ, जो कि एकदम प्रीमियर फीचर कंसीडर होता है। दिस फोन कम्स विद फ्लैट पैनल, गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन के साथ आता है ये फ़ोन। फिंगरप्रिंट स्कैनर इसके अंदर मौजूद है, और जो इसका पैनल है वो बहुत ही अच्छा है। फ्रंट पे हमें इसके 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। और इसकी जो स्क्रीन है, आई मीन सैमसंग का फ़ोन है, सैमसंग की इसमें एमोलेड स्क्रीन लगा हुआ है। सो यू कैन रियली अंडरस्टैंड हाउ प्रीमियर इस क्वालिटी विल बी। द फोन कम्स विद एंड्रॉयड 12 प्री इंस्टॉल्ड। अच्छा जी, गैलेक्सी A53 5G फ़ोन की ऑन स्क्रीन क्विक ऑन एंड ऑफ फीचर्स कुछ इस तरह से हैं। बहुत सारे इसमें फीचर्स इंस्टॉल्ड हैं, एंड दिस फ़ोन कम्स विद a dual SIM slot. Like you can see, I'm using two SIM in this phone. One SIM I'm using for the local call and other for the internet. और इसमें फ्रंट पे 32 मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा इंस्टॉल्ड है, और एंड्रॉयड 12 की वजह से इसके फीचर्स बहुत ज़्यादा हैं, बहुत ज़्यादा रिच एंड स्टनिंग है। 5G ऑक्टा कोर का इसमें प्रोसेसर है जो कि बहुत इम्प्रेसिव है। अच्छा, इस फ़ोन में एक चीज़ बहुत आउटस्टैंडिंग है। वैसे ऑनेस्टली इस फ़ोन के सारे ही फीचर्स बहुत आला हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल इसका जो कैमरा है, इसमें जो जो ऐप हैं वो कुछ इस तरह से हैं कि इसमें आपको बहुत सारी ऑप्शंस मिलती हैं। लाइक यू कैन यूज़ योर कैमरा इन डिफरेंट सिनेरियो ऑफ कोर्स। और जो है इसमें ये वाला जो फ़न वाला फीचर्स है, आई लाइक इट वेरी वेरी मच। इसमें फ़न के फीचर को अप्लाई करते हुए आप अपनी बहुत सारी जो है वो डिफरेंट आउटस्टैंडिंग पिक्चर्स बना सकते हैं। इसमें कैट टेल का ऑप्शन है, ब्लूइश आइज़ का ऑप्शन है, क्यूट पिक्स का ऑप्शन है। लाइक आप अपनी इस तरह से फ़नी क्यूट पिक्चर्स बनाएं, एंड यू कैन शेयर इट विद योर फ्रेंड्स एंड फैमिली। एंड नाउ आई एम गोइंग टू शेयर विद यू ऑल माई few photos and video that I capture with my Galaxy A53 by using its front and back different camera function। अच्छा जी, अब अगर हम बात करते हैं कि कैमरा का रिज़ल्ट कैसा है, लाइक फ्रंट कैमरा को यूज़ करें, बैक कैमरा को यूज़ करें तो पिक्चर्स हमारी किस तरह से आएंगी, रेजोल्यूशन लेवल क्या है इसका। तो आई टुक ऑल दीज पिक्चर्स बाय माय यूजिंग गैलेक्सी A53। और जो है यू कैन चेक द रिज़ल्ट, यू कैन चेक द रेजोल्यूशन लेवल, यू कैन चेक द क्लैरिटी लेवल, हाउ क्लियर दीज पिक्चर्स आर। और ये वाला वीडियो भी मैंने गैलेक्सी A53 से शूट किया है। अगेन OIS का इसमें बहुत बेनिफिट है। OIS की वजह से वीडियो स्टेबिलिटी बहुत अच्छी है, एकदम स्मूथ और स्टेबल फुटेज इसमें बनता है। सिंपली अमेजिंग। और इसके अलावा इसमें ऑब्जेक्ट अरेज का भी हमें ऑप्शन मिलता है। लाइक आफ्टर शूटिंग योर वीडियो और पिक्चर यू कैन अरेज एनी ऑब्जेक्ट फ्रॉम योर फोटो और वीडियो। सिंपली फुल स्क्रीन एंटरटेनमेंट है गैलेक्सी A53। अच्छा जी, Samsung offer multi-layer security in this Galaxy A53 that defends your most sensitive information from all threats। और 120 हर्ट्ज़ का सुपर एमोलेड फुल HD डिस्प्ले इसमें मौजूद है। 5G सपोर्टेड है, सुपर चार्जिंग का फास्ट ऑप्शन इसमें मौजूद है। फन फीचर्स को यूज़ करते हुए आप कुछ एक्साइटिंग पिक्चर्स बना सकते हैं, और इमेज रीमास्टर का ऑप्शन इसमें मौजूद है, बहुत एक्साइटिंग ऑप्शन है।
This phone comes with the two variant 8 GB RAM and 6 GB RAM. फुली फीचर्ड फ़ोन है, स्टीरियो स्पीकर्स का इसमें ऑप्शन मौजूद है और सबसे बढ़कर दिस फ़ोन कम्स विद IP67 रेटिंग। इसका मतलब है कि फ़ोन फुली वाटर एंड डस्ट रेजिस्टेंस है। अप टू 1 मीटर डाउन फ्रेश वाटर में 30 मिनट्स तक फ़ोन विदाउट एनी इंटरप्शन फुली फंक्शनल रहता है। Generally, only high-end and flagship devices come with a waterproof IP rating, but Samsung has approved IP rating in this Galaxy A53 और इस फीचर की वजह से दिस फोन हैज़ considered as best budget smartphone in 2022 और this one comes with lots of security and entertaining features। बैटरी लाइफ इसकी बहुत अच्छी है, फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन मौजूद है। एक दफ़ा चार्ज करने के बाद इट्स बैटरी विल लास्ट अप टू 2 days। ऑनेस्टली आई हैव चेक्ड इट। और जो है 128 GB एंड 256 GB के साथ ये फ़ोन अवेलेबल है। इन सब फीचर्स के अलावा सैमसंग ने इसमें एक फ़ीचर और इंट्रोड्यूस कराया है। यहाँ पर इस फ़ोन में हमें 4 साल तक एंड्रॉयड अपडेट्स मिलेंगे, 5 साल तक के सिक्योरिटी अपडेट्स हमें इस फ़ोन में मिलेंगे और ट्रस्ट मी ये काम गूगल पिक्सल भी नहीं कर रहा है। हैट्स ऑफ टू सैमसंग। इस फीचर से जिस तरीके से ये फ़ोन आगे अचीव करने वाला है इन द फ्यूचर, रियली अमेजिंग। दिस वन कम्स विद एंड्रॉयड 12 तो एंड्रॉयड 13, एंड्रॉयड 14, एंड्रॉयड 15 और एंड्रॉयड 16 तक के सारे अपडेट्स हमको इस फ़ोन में मिलेंगे। इसके अलावा 1 साल आगे तक मतलब 5 साल तक के सिक्योरिटी अपडेट्स वी कैन गेट इन आवर गैलेक्सी A53 और इस सब फीचर्स के साथ मिलकर ये फ़ोन अपने ही अंदर एक ऐसा फ़ोन बन जाता है जो कि काफ़ी यूनिक निकल के आता है। कुछ ऐप्स इस फ़ोन के अंदर प्री इंस्टॉल्ड हैं। यू कैन गेट सैमसंग रियली रिच एक्सपीरियंस एंड दिस गैलेक्सी A53। ऑल इन ऑल इट्स वेरी इंटरेस्टिंग मिड रेंज स्मार्टफोन ऑफ 2022 और जो इसका 8 GB वाला वेरिएंट है विद 256 स्टोरेज कैपेसिटी के साथ, दैट इज़ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अमेजिंग। This phone comes with the 4 different exciting colors, that is awesome peach, awesome blue, awesome white and awesome black, and the one I got is awesome blue, most demanded और इसकी in hand look very vibrant आती है। अच्छा, अब अगर हम बात करते चलें इसकी प्राइस की, तो जो इसका बेस वेरिएंट आया है वो है 6 GB रैम और 128 GB मेमोरी स्टोरेज के साथ और उसकी प्राइस है 34,499 रुपीज़। इसके बाद जो इसका वेरिएंट है वो है 8 GB रैम और 128 GB मेमोरी स्टोरेज के साथ, उसकी प्राइस डिफरेंट है। 8 GB रैम और 256 GB मेमोरी स्टोरेज के साथ जो इसका वेरिएंट है उसकी प्राइस डिफरेंट है। लाइक डिफरेंट कंट्रीज़ में डिफरेंट कंट्री की करेंसी के अकॉर्डिंग इसकी प्राइस अप डाउन हो सकती है जी। ओवरऑल फीचर वाइज, ओवरऑल लुक वाइज दिस फोन इज़ जस्ट 10/10। फुली फीचर्ड है, फुली फंक्शनल है, बेस्ट बजट स्मार्टफोन है। सो आफ्टर नोइंग ऑल फैक्ट्स, ऑल फीचर्स अबाउट सैमसंग गैलेक्सी A53 5G फ़ोन, आपको ये फ़ोन कैसा लगा? टेल मी बिलो इन द कमेंट सेक्शन। बहुत ही एक्साइटिंग फीचर्स के साथ ये फ़ोन है। ओवरऑल लुक बहुत खूबसूरत है। आपको कैसे लगे इसके फीचर्स? ओवरऑल लुक आपको कैसी लगी? टेल मी बिलो इन द कमेंट सेक्शन। विल कम अगेन इन एनी अदर वीडियो। टिल देन टेक केयर, बाय बाय एंड हैव अ गुड डे।